Hello students, in this video lecture I will show you how to prepare a sales budget on the basis of information provided in this problem. I would like to begin with the explanation of information provided in the problem. Here we have the company, that is ATM Limited, and it provides us the figures of the year 2015. So these are the sales in units of 2015. In 2015 is divided into four quarters, that is right from first quarter to fourth quarter, and on the basis of this we can say that this company ATM Limited produces two products, product A and product B. These are the sales in units target of product A of the year 2015, and these are the sales in units target of product B in 2015. I mean to say, in the first quarter of 2015 the sale target of product A was 1250 units, and of the product B in the fourth quarter the sale target in units was 600 units. Matlab jo product B hai fourth quarter mein iske 600 units sell karne ka target tha, aur jo product A hai uska second quarter mein 2950 units sell karne ka target tha. Ab in the next row, selling price per unit rupees 24 and rupees 50. Rupees 24 is the selling price of product A, rupees 50 is the selling price of product B. Targets for 2016, sales quantity increase and in bracket decrease. So figure in bracket indicates decrease percentage and vice versa. Now here you can see, in case of product A we have the information bracket with minus sign. It means what? In this, the new sales target of product A in the year 2016 are decreased by 20%, whereas the product B's sales target in 2016 are increased by 25%, and the selling price increase and decrease, but the selling price of product A has been increased by 25%, whereas the selling price of product B is decreased by 20%. Now here one more thing, interesting fact is mentioned here. Sales area X, Y, Z respectively produce 10%, 20% and 70% of product A sales, and 70%, 20%, 10% of product B sales. So on the basis of this information, we have found out that this company sells its products, that is product A and product B, in three sales areas, that is X, Y and Z. But the selling proportion is different in case of both products. In case of product A, the selling proportion is 10%, 20% and 70% in the area X, Y and Z. And in case of product B, the selling percentage is 70%, 20% and 10% in the area X, Y and Z. Now prepare a sales budget for the year 2016. So here first I will find out the new sales target in units of product A. Here you can see a product A. These are quarters. There are four quarters: quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4. Now you can see here the sales targets in each quarter of product A in the year 2015. Now here I have mentioned that part, 2015. Okay, 2015. But as far as sales target, new sales target in 2016 is concerned, the sales quantity will be decreased by 20%, means sale target will be decreased by 20%. Now in the first quarter of 2015 the sale target was 1250 units. Now in the year 2016 this sales target will be reduced by 20%. So here I will calculate first the 20%. So 20% of 1250 is 250 units. It means in the year 2016 the new sale target will be, from this figure, means from the earlier target or the target in the first quarter of 2015, I have to deduct the 20%. So it is 1000 units. So in the first quarter of 2016 the sale target of product A will be 1000 units. In the same way I will calculate the sale target of product A in quarter 2, quarter 3 and quarter 4, and for that I must calculate here first the 20% of each quarter. Here the 20% of this figure, that is 2950, is 590. In the third quarter the 20% of 2700
is 540 units. In fourth quarter, 20% of 3100 is 620. So in 2016, in each quarter, as we know, as per the information provided in the problem, the new sale target will be reduced by 20%. So these are the 20% figure, and I'll only deduct those reduction or those percentage from the earlier quarter targets or of the earlier year's quarter targets. So from 1250, I have deducted 250. So that's how I have calculated here the new sale target of product A in the year 2016. In the same way, in the second quarter, the new sale target will be 2,360 units. In the same way, in the third quarter of 2016, the new sale target of product A in units will be 2,160. In the same way, the new sale target of product A in the fourth quarter will be 2,480 units. In short, in the first quarter of the 2016, the sale target of product A is 1,000 unit. In the second quarter, 2,360, and in the third quarter, 2,160, and in the fourth quarter, 2,480. I will show all these things, all these new targets in the sales budget of 2016. Now you can see here. See, in sales budget 2016. Now product A. And in the first quarter, the sale target of product A is in unit 1000 units. In the second quarter, 2360 units. In the third quarter, 2160 units. And in the fourth quarter, 2480 units. Now here in the problem, you can see sales area X, Y, Z respectively produce 10%, 20% and 70% of the product A sales. Now here I have already mentioned in the sales budget format. You can see here sales proportion in between X, Y and Z is 10%, 20% and 70%. Now listen to me carefully one more time. In the year 2016, in the first quarter, the sales target of product A is 1000 units. Means 1000 units must be sold in the first quarter of 2016, and all these units will be sold in the three areas, in three sales area, that is area X, area Y and area Z, in the proportion 10%, 20% and 70%. Yahan pe samajh lo ki 2016 ka jo first quarter hai uske andar company ko A product ki 1000 quantity bechni hai, utna bechne ka target hai. Ab A company it sare products तीन एरिया में बेचेगी, X, Y and Z में बेचेगी, लेकिन उसका सेल करने का प्रोपोर्शन प्रॉब्लम में दिया गया है, that is 10%, 20% and 70%. इसका मतलब 1000 का 10% का सेल होगा एरिया X में. तो यहाँ पे मैं 10% आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ of 1000. So that is 100 क्वांटिटी बेची जाएगी एरिया X में. एरिया Y जो है, एरिया Y में 20% क्वांटिटी बेची जाएगी. So 20% of 1000 is 200. और जो एरिया Z है वहां पे बाकी की बची हुई क्वांटिटी मतलब 70% of 1000 वो बेची जाएगी, और 70% of 1000 होता है 700 क्वांटिटी बेची जाएगी. अब सेकेंड क्वार्टर देख लो. सेकेंड क्वार्टर में प्रोडक्ट ए की 2016 के अंदर, मतलब 2016 के सेकेंड क्वार्टर में प्रोडक्ट ए की इन टोटल क्वांटिटी जो बेचनी है, बेचने का टारगेट है, that is 2,360 units. Uski 10% bechi jayegi area X mein, so 236 here. Area Y mein bechi jayegi 20%, matlab iska double hoga, 472 hoga. Aur area Z mein baki ki 70% quantity bechi jayegi. To yahan pe main 70% calculate karta hu of 2,360. So that is 1,652 units bechi jayegi. In the third quarter of 2016, the sales target in unit of product A is 2160 units. Matlab 2160 units bechna hai in the third quarter in total, aur wo sare ki sare bechi jayengi in the area X, Y and Z. Aur proportion kya hai? 10% hai area X ka, to yahan pe 10% sale hogi 216,
यहाँ पे 20% सेल होने वाली है, मतलब 432 यूनिट्स यहाँ पे सेल होगी एरिया वाई में, और एरिया जेड में बाकी की बची 70% क्वांटिटी। तो 70% 70% ऑफ दिस फिगर इज 1512 यूनिट्स, मतलब 1512 क्वांटिटी बेची जाएगी इन द एरिया जेड। ओके, अब निकालना है हमें मतलब यहाँ पे देखो आप, सबसे पहले फोर्थ क्वार्टर में ऑफ प्रोडक्ट ए की इन टोटल 2480 यूनिट्स, इतनी क्वांटिटी बेचे जाने का टारगेट है। ऑफ विच 10% विल बी सोल्ड इन द एरिया एक्स, दैट इज 248। एरिया वाई में इसकी डबल सेल की होगी 496, 20% है, और यहाँ पे बची हुई 70% क्वांटिटी। तो 70% ऑफ दिस फिगर, सो 70% ऑफ 2480 यूनिट्स एरिया जेड में बेची जाएगी, सो दैट इज 1736 यूनिट्स। अब इसके बाद यहाँ पे देखो, प्रॉब्लम के अंदर हमें दिया गया है सेलिंग प्राइस इंक्रीज, सो 25% से सेलिंग प्राइस बढ़ने वाली है प्रोडक्ट ए की। तो 25% से सेलिंग प्राइस बढ़ने वाली है, इसकी प्रीवियस ईयर सेलिंग प्राइस कितनी प्रोडक्ट ए की 24 है, और 24 का 25% होता कितना है 6 होता है, मतलब न्यू सेलिंग प्राइस 2060 के अंदर प्रोडक्ट ए की होगी 30 रुपीज, क्योंकि सेलिंग प्राइस जो है बढ़ने वाली है 25% से, और 24 का 25% होता है 6, इसका मतलब जो न्यू सेलिंग प्राइस होगी ऑफ प्रोडक्ट ए इन द ईयर 2016 वो होगी 30 रुपीज, वो पूरे साल 2016 के पूरे साल 30 रुपीज ही होगी, यानी कि हर एक क्वार्टर में वो 30 रुपीज ही रहने वाली है, हर एक क्वार्टर के अंदर सेलिंग प्राइस 30 रुपीज ही लेने वाली है। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात है, अगर हर एक क्वार्टर में वो 30 रुपीज रहने वाली है, तो हर एक एरिया में इस कंपनी के 3 सेल्स एरिया एक्स वाई जेड, तो वहाँ पे वो चेंज होने वाली है। ऐसी इन्फॉर्मेशन प्रॉब्लम में के अंदर हमें दी गई है, क्या सेल्स प्राइस इज गोइंग टू बी डिफरेंट इन ईच एरिया? नहीं, इसका मतलब जो सेलिंग प्राइस है प्रोडक्ट ए की वो थ्रू आउट द सेम रहेगी, थ्रू आउट द ईयर ऑलरेडी सेम है, और थ्रू आउट द सेल्स एरिया भी वो सेम ही रहने वाली है। अब इस प्रॉब्लम से यहाँ अभी तक हमें पता चला है कि सेल्स इन यूनिट्स ऑफ प्रोडक्ट ए का हर एक क्वार्टर का टारगेट क्या है। तो 1000 यूनिट सेल करने का टारगेट है फर्स्ट क्वार्टर में, सेकेंड क्वार्टर में 2360 यूनिट सेल करने का टारगेट है, लाइकवाइज फोर्थ क्वार्टर में 2480 यूनिट सेल करने का टारगेट है। अब तो टारगेट मिल गया इन क्वांटिटी, अब सेल्स इन वैल्यू का क्या टारगेट है, कितने रुपए का सेल करना है फर्स्ट क्वार्टर में ऑफ प्रोडक्ट ए, वो मुझे अब निकालना है। मैंने क्या कहा, मुझे कैलकुलेट करना है फर्स्ट क्वार्टर में 2016 के प्रोडक्ट ए का कितने रुपए का सेल होगा, मतलब रुपए में मुझे सेल्स टारगेट निकालना है, वैल्यू में, मतलब वैल्यू में मुझे सेल्स टारगेट निकालना है। तो सिंपल है, यहाँ पे देख लो कितना सेल यूनिट करने का टारगेट है, 1000 यूनिट सेल करने का टारगेट है, और एक यूनिट कितने में सेल होगा 30 रुपीज में सेल होगा, यानी कि कितने रुपए का सेल करने का टारगेट है, तो 30,000 रुपीज सेल करने का टारगेट है। लाइकवाइज जो सेकेंड है, सेकेंड क्वार्टर में सेल करने का टारगेट है इन रुपीज 70,800, थर्ड क्वार्टर में इन रुपीज 64,800, और फोर्थ क्वार्टर में इन रुपीज 74,400। मैंने कैसे निकाला, सिंपल है, मैंने खाली क्वांटिटी को रेट से मल्टीप्लाई किया और मुझे अमाउंट मिल गई, मुझे सेल्स टारगेट्स इन रुपीज मुझे मिल गए ऑफ ईच क्वार्टर। मैं 30,000 का सेल करना है फर्स्ट क्वार्टर में और 74,400 का सेल करना है फोर्थ क्वार्टर में। और यहाँ पे देखो, हमने ऑलरेडी क्लासिफिकेशन कर दिया है ऑफ क्वांटिटी, इन द सेम वे वी हैव टू ओनली अपोर्शन द सेल्स वैल्यू इन ईच सेल्स एरिया। या तो फिर आप ये 30,000 का अपोर्शन करो, या तो फिर आप मल्टीप्लीकेशन कर सकते हो। मतलब यहाँ पे देखो, अगर 100 यूनिट्स बेचनी है फर्स्ट क्वार्टर में इन द एरिया, इन द सेल्स एरिया एक्स, तो कितने रुपए का सेल करना है, तो खाली क्या करना पड़ेगा, मुझे मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा बिटवीन द क्वांटिटी एंड रेट। तो 3,000 रुपये का सेल करना है इन द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ प्रोडक्ट ए इन द सेल्स एरिया एक्स। या तो फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, जैसे कि आपको मालूम है यहाँ पे कि जो सेल्स प्रोपोर्शन है इन बिटवीन एक्स वाई जेड वो कितना है, 10% है एक्स एरिया के लिए। तो अगर आपने 30,000 का 10% निकाला तो वो कितना होता है, 3,000 ही होता है, करके देख लो आप, 3,000 ही होगा। और इन सेम वे हर एक क्वार्टर में, मतलब सेकेंड क्वार्टर में, थर्ड क्वार्टर में, फोर्थ क्वार्टर में, एरिया एक्स में
कितने रुपए का सेल करना है वो मुझे मिल गया है। मैंने कैसे निकाला है, सिंपल है, खाली मैंने क्वांटिटी को रेट से मल्टीप्लाई किया और मुझे मिल गया। या तो फिर आपको अगर ये लॉजिक यूज करना है प्रोपोर्शन का, 10% 20% 70% आप कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ ऑफ एक्स इन टर्म्स ऑफ अमाउंट। देखो 74,400 का टोटल सेल करना है इन द फोर्थ क्वार्टर ऑफ प्रोडक्ट ए, उसका 10% कितना होता है कैलकुलेट करो, वो होगा 7,440। और उतना सेल कहाँ पे करना था हमें, एरिया एक्स में करना था एज पर द इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडेड इन द प्रॉब्लम। अब मुझे एरिया वाई में फर्स्ट क्वार्टर में कितने रुपए का सेल करना है वो मुझे कैलकुलेट करना है। जैसे मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया था एरिया एक्स में, वैसे यहाँ पे भी कैलकुलेट करूंगा, खाली मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सेल्स इन यूनिट्स विद द रेट। सो यहाँ पे मुझे वैल्यू मिल गई, अमाउंट में मुझे सेल टारगेट मिल गया और प्रोडक्ट ए का सेल इन द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ एरिया ए वाई। तो इन अ सेम वे आई कैन कैलकुलेट द सेल्स टारगेट इन रुपीज इन द एरिया वाई इन सेकेंड क्वार्टर, थर्ड क्वार्टर एंड फोर्थ क्वार्टर। और उसी तरीके से मुझे यहाँ पे भी मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ इन द एरिया जेड इन टर्म्स ऑफ वैल्यू, खाली मुझे उसके लिए मुझे मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा बिटवीन क्वान्टिटी एंड रेट। तो यहाँ पे देख लो आप, 21,000 रुपीज का सेल करना है इन द एरिया जेड इन द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ प्रोडक्ट ए। या तो फिर जैसा प्रोपोर्शन प्रॉब्लम के अंदर है, 70% सेल हमें एरिया जेड में करना है और टोटल सेल कितना करना है, 30,000 का करना है। अगर आपने 30,000 का 70% कैलकुलेट किया तो वो बनेगा 21,000। तो आप प्रोपोर्शन को कंसिडर करके भी कैलकुलेट कर सकते हो या फिर मल्टीप्लीकेशन करके भी कैलकुलेट कर सकते हो। लाइक हाउ 49,560 रुपीज का प्रोडक्ट ए का सेल करना है इन द एरिया जेड इन द सेकेंड क्वार्टर, थर्ड क्वार्टर में करना है 45,360 और फोर्थ क्वार्टर में सेल करना है 52,080 ऑफ प्रोडक्ट ए। अब यहाँ पे देख लो मुझे हर एक क्वार्टर में कितना सेल करना है इन टोटल, हर एक क्वार्टर में कितना सेल करना है इन टोटल, यहाँ पे मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिलती है। और यहाँ पे मुझे इन्फॉर्मेशन मिलती है हर एक क्वार्टर में एरिया एक्स में कितना सेल करना है, यहाँ पे एरिया वाई में कितना सेल करना है और यहाँ पे एरिया जेड में कितना सेल करना है। अगर मैं आपको पूछूँ कि 2016 के अंदर 2016 में पूरे साल कितनी क्वांटिटी बेचनी है ऑफ प्रोडक्ट ए, अगर मैंने आपको ये पूछा तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको खाली ये जो टोटल दिखाई दे रहा है ना, मतलब क्वार्टर वन में 1000 यूनिट बेचनी है, क्वार्टर टू में 2360 यूनिट्स का सेल टारगेट है, लाइक वाइज 2160 एंड 2480 का सेल टारगेट है इन द क्वार्टर थ्री एंड फोर। खाली इन क्वार्टर का टोटल का अगर मैंने टोटल कर लिया तो मुझे पूरे साल का सेल टारगेट मिलेगा ऑफ प्रोडक्ट ए का। तो पूरे साल भर में प्रोडक्ट ए की 8,000 क्वांटिटी बेचने का टारगेट है प्रोडक्ट ए की। और यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस है दैट इज 30। अगर मुझे रुपीज में निकालना है, मतलब पूरे साल भर में कितने रुपए का प्रोडक्ट ए बेचना है, कितने रुपए का टर्नओवर अचीव करना है बाय सेलिंग प्रोडक्ट ए, अगर मैंने आपको ऐसा पूछा तो आपको खाली क्या करना पड़ेगा, सिंपल है, आपको खाली अगर 8,000 क्वांटिटी बेचनी है और एक क्वांटिटी अगर आपको 30 रुपीज के अंदर बेचनी है तो कितने रुपए का सेल करना पड़ेगा, 2,40,000 का सेल करना पड़ेगा प्रोडक्ट ए। या तो फिर एक काम कर लो, यहाँ पे देख लो आपको फिगर ऑलरेडी दी गई है, मतलब 30,000 का सेल करना है ए का, इसका 70,800 इन सेकेंड क्वार्टर और फोर्थ क्वार्टर में 74,400 है, थर्ड क्वार्टर में 64,800 है। अगर इनका भी आपने एडिशन कर लिया तो भी इतना ही आंसर आएगा 2,40,000, करके देख लो। तो चलो यहाँ पे प्रोडक्ट ए का तो हो चुका है, लाइक वाइज मैं आपको प्रोडक्ट बी का भी करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पे सबसे पहले देखो प्रोडक्ट बी का जो सेल्स टारगेट है ऑफ 2016-15 वो था 2015 के अंदर जो फर्स्ट क्वार्टर है उसके अंदर प्रोडक्ट बी का जो सेल टारगेट था इन यूनिट्स वो था 1600 यूनिट्स, सेकेंड क्वार्टर में था 800 यूनिट्स, थर्ड क्वार्टर में था 1000 यूनिट्स एंड फोर्थ क्वार्टर में था 600 यूनिट्स। और प्रॉब्लम के अंदर क्या दिया गया है दैट इन 2016 जो सेल्स टारगेट है वो बढ़ने वाला है बाय 25%, वो 25% से सेल टारगेट बढ़ने वाला है। मतलब यहाँ पे 2015 का जो सेल टारगेट का था उसमें आप 25% से एडिशन होगा और उसके बाद हमें 2016 के सेल्स टारगेट मिलेंगे इन ईच क्वार्टर ऑफ प्रोडक्ट बी तो सबसे पहले मुझे 25% कैलकुलेट करना है ऑफ 1600, तो 25% ऑफ 1600 वो बनता है 400 यूनिट्स। अगर आपने 25% ऑफ 800 कैलकुलेट किया तो वो होगा 200 और 25% ऑफ 1000 होगा 250 एंड 25% ऑफ 600 है 150।
तो इतना एडिशन होने वाला है हर एक क्वार्टर में इन द सेल ऑफ प्रोडक्ट बी इन द ईयर 2016. इसका मतलब 2016 में के फर्स्ट क्वार्टर में इन टोटल सेल करना पड़ेगा 2000 क्वांटिटी का, सेकेंड क्वार्टर में सेल करना पड़ेगा 1000 क्वांटिटी का, थर्ड क्वार्टर में सेल करना पड़ेगा 1250 क्वांटिटी का, और फोर्थ क्वार्टर में सेल करना पड़ेगा 750 क्वांटिटी का. तो मुझे ये न्यू सेल्स टारगेट मिल गया प्रोडक्ट बी. यहाँ पे मैं टोटल के अंदर यहाँ पे सबसे पहले दिखा दूंगा इन्हें. देखो इसका मतलब प्रोडक्ट बी का फर्स्ट क्वार्टर में इन टोटल 2000 क्वांटिटी सेल करने का टारगेट है, सेकेंड क्वार्टर में 1000 क्वांटिटी सेल करने का टारगेट है, थर्ड और फोर्थ में 1250 एंड 750 क्वांटिटी सेल करने का टारगेट है और प्रोडक्ट बी. अब यहाँ पे देख लो जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है प्रॉब्लम के अंदर कि जो बी प्रोडक्ट है उसका जो सेलिंग प्रोपोर्शन है इन द एरिया एक्स वाई एंड जेड इट इज 70% इज टू 20% इज टू 10%. तो मतलब यहाँ पे देख लो मैंने ऑलरेडी मेंशन करके रखा है 70%, 20% एंड 10%. मतलब ये 2000 का 70% एरिया एक्स में सेल होगा, 2000 का 20% इन द फर्स्ट क्वार्टर इन द एरिया वाई में सेल होगा, और 2000 का बाकी का बचा हुआ 10% इन द एरिया जेड और फर्स्ट क्वार्टर में सेल होगा. तो खाली सबसे पहले मुझे यहाँ पे 70% निकालना है. तो 2000 का 70% मैं कैलकुलेट करूँगा. सबसे पहले वो होगा 1400 यूनिट्स. अब एरिया वाई में फर्स्ट क्वार्टर के अंदर 20% सेल करना है और वो है 400 यूनिट्स, और एरिया जेड में फर्स्ट क्वार्टर में कितना सेल करना है 10% सेल करना है, मतलब 200 क्वांटिटी सेल करनी है. यहाँ पे भी अब निकालूंगा मैं 1000 यूनिट्स के लिए. सेकेंड क्वार्टर में इन टोटल प्रोडक्ट बी की 1000 यूनिट्स बेचनी है, लेकिन एरिया एक्स के अंदर 70% बेचने का टारगेट है. तो 70% कितना होता है 1000 का, तो 700 होता है. और एरिया वाई में कितना सेल करने टारगेट है इट इज 20%. तो 20% ऑफ 1000 कितना होता है 200 होता है. और यहाँ एरिया जेड जो है लास्ट एरिया वहाँ पर 10% सेल करने टारगेट है, तो 10% ऑफ 1000 होता है 100. अब देख लो जो थर्ड क्वार्टर है, थर्ड क्वार्टर के अंदर टोटल जो सेल करना है प्रोडक्ट बी का वो है 1250. और प्रॉब्लम में जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंगली एरिया जेड जो है वहाँ पे 10% सेल करना है, और 1250 का 10% होता है 125. और एरिया वाई जो है वहाँ पे 20% सेल करना है, मतलब 250 क्वांटिटीज वहाँ बेचनी पड़ेगी. इसका मतलब जो बाकी की बची क्वांटिटी है 875, या फिर मैं कैलकुलेट करके दिखाता हूँ आपको, 70% ऑफ 1250 875 वो सेल करने का टारगेट है इन द एरिया एक्स. उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है फोर्थ क्वार्टर का डेटा, वो है 750 यूनिट्स. मतलब 750 यूनिट सेल करने का टारगेट है ऑफ प्रोडक्ट बी इन द फोर्थ क्वार्टर ऑफ 2016, ऑफ विच 10% सेल्स टारगेट इज इन द एरिया जेड. 10% यहाँ पे सेल करने का टारगेट है, मतलब 75 यूनिट्स यहाँ पे सेल करनी है. यहाँ पे 20% सेल करने का टारगेट है, मतलब 150 यूनिट्स यहाँ पे सेल करनी है, और बाकी की बची जो यूनिट्स है 525 वो हमें सेल करनी है इन द एरिया एक्स. मैं कैलकुलेट करके दिखाता हूँ आपको, 70% ऑफ 750, सो 525 यूनिट्स सेल करने का टारगेट है. चलो हमें तो सेल्स इन यूनिट्स मिल गए. यहाँ पे देख लो पूरे क्वार्टर में, मतलब पूरे पहले जो फर्स्ट वाला क्वार्टर है 2016 का, उस क्वार्टर में इन टोटल बी प्रोडक्ट की 2000 क्वांटिटी बेचने का टारगेट है, और उसमें से 1400 क्वांटिटी एरिया एक्स में, 400 क्वांटिटी एरिया वाई में, और जेड में 200 क्वांटिटी बेचने का टारगेट है. हमने ये 1400, 400 और 200 कैसे निकाला, ऑन द बेसिस ऑफ दिस प्रोपोर्शन, दैट इज 70%, 20% एंड 10%. अब इसके बाद सेलिंग प्राइस का देख लो आप. सेलिंग प्राइस में क्या हो रहा है प्रोडक्ट बी के, 20% का रिडक्शन आने वाला है. तो 20% का रिडक्शन आने वाला है प्रोडक्ट बी के. इसकी जो प्रीवियस ईयर सेलिंग प्राइस थी वो 50 थी. अब यहाँ पे मुझे 20% का रिडक्शन करना है, मतलब पहले 20% कैलकुलेट करना पड़ेगा, और 20% ऑफ 50 होता है 10. कैलकुलेट करके देख लो आप. इसका मतलब जो न्यू 2016 के अंदर प्रोडक्ट बी की जो न्यू सेलिंग प्राइस होगी वो होगी 40 रुपीज़, वो होगी 40 रुपीज़. इसका मतलब थ्रू आउट द ईयर वो 40 रुपीज़ रहने वाली है, ईच क्वार्टर में वो 40 रुपीज़ रहने वाली है, और हर एक एरिया में वो कॉमन ही रहने वाली है 40 रुपीज़. तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ सबसे पहले.
40 rupees. अब मुझे कैलकुलेट करना है इन टोटल, मतलब सेल्स टारगेट निकालना है इन रुपीज में और प्रोडक्ट बी इन ईच क्वार्टर. इन ईच क्वार्टर मुझे सेल टारगेट निकालना है. ये जो सेल टारगेट मैंने निकाला है क्वांटिटी में था, अब मुझे अमाउंट में निकालना है. तो कैसे निकालेंगे, सिंपल है. अगर फर्स्ट क्वार्टर में ऑफ 2016 के अंदर मैं जो प्रोडक्ट बी है उसकी इन टोटल अगर 2000 क्वांटिटी बेचनी है और एक की प्राइस 40 है, तो टोटल सेल्स टारगेट इन रुपीज कितना होगा, तो कितना है 80,000 है. तो 2000 इंटू 40 करना है मुझे खाली, 80,000 होगा. सेकेंड क्वार्टर, थर्ड क्वार्टर, फोर्थ क्वार्टर, सेकेंड क्वार्टर के अंदर सेल्स टारगेट इन रुपीज होगा और प्रोडक्ट बी 40,000. थर्ड क्वार्टर के अंदर सेल्स टारगेट इन रुपीज और प्रोडक्ट बी होगा 50,000 रुपीज, और फोर्थ क्वार्टर के अंदर सेल्स टारगेट इन रुपीज और प्रोडक्ट बी होगा 30,000 रुपीज. यहाँ पे अब मुझे अमाउंट कैलकुलेट करनी है, तो मैं दो जरिए से कर सकता हूँ. यहाँ पे मुझे ऑलरेडी प्रोपोर्शन दिया गया है 70%, मतलब 80,000 का 70% हमें सेल करना है एक्स में, वाई में 20% करना है और जेड में 10% करना है. या तो फिर आप खाली मल्टीप्लिकेशन कर दो, क्योंकि ऑलरेडी यूनिट्स हमने यहाँ पे कैलकुलेट करके रखी है. यहाँ पे देखो, एरिया एक्स में प्रोडक्ट बी की 1400 क्वांटिटी बेचने का टारगेट है और एक क्वांटिटी बेची जाएगी 40 रुपीस में. इसका मतलब कितने रुपए सेल करने का टारगेट है, 56,000 का सेल करने का टारगेट है और प्रोडक्ट बी इन द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2016. तो सेकेंड क्वार्टर में 28,000, थर्ड क्वार्टर में 35,000, फोर्थ क्वार्टर में 21,000. यहाँ पे भी मैं वैसे ही कैलकुलेट करने वाला, मल्टीप्लिकेशन करने वाला हूँ. आपको अगर प्रोपोर्शन कंसिडर करना है, आप प्रोपोर्शन भी कंसिडर कर सकते हो. तो यहाँ पे देखो, मैंने 16,000 कैलकुलेट कर लिया, खाली मैंने क्वांटिटी को मल्टीप्लाई किया रेट के साथ और मुझे अमाउंट में सेल्स टारगेट मिल गया इन ईच क्वार्टर ऑफ 2016. मतलब देखो, यहाँ पे 16,000 का सेल करना है फर्स्ट क्वार्टर में इन द एरिया वाई, और सेकेंड क्वार्टर में 8,000 का करना है, थर्ड क्वार्टर में 10,000 का सेल करना है और फोर्थ क्वार्टर में सेल करना है 6,000 रुपीज का प्रोडक्ट बी इन द एरिया वाई. अब जेड का भी मैं वैसे निकालने वाला हूँ, सिंपल है. क्वांटिटी को खाली मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बाय द रेट. तो 8,000 का सेल करना है मुझे इन द फर्स्ट क्वार्टर इन द एरिया जेड, मतलब इस कंपनी को सेल करना है. और यहाँ पे 4,000 का सेकेंड क्वार्टर में, थर्ड क्वार्टर में 5,000 और फोर्थ क्वार्टर में 3,000 रुपीज का सेल करना है. अब अपन यहाँ पे टोटल करेंगे. अगर मैं आपको पूछूँ कि प्रोडक्ट बी की इन टोटल कितनी क्वांटिटी बेची जाएगी इन द ईयर 2016, तो उसके लिए आपको हर एक क्वार्टर में कितनी बेची जाने वाली क्वांटिटी उसका खाली एडिशन करना पड़ेगा, तो मतलब कितनी क्वांटिटी बेची जाएगी, 5,000 क्वांटिटी बेची जाएगी और प्रोडक्ट बी. अगर मैंने आपको पूछा प्रोडक्ट बी का कितना रुपए का सेल करना है, कितने रुपए का सेल करना है इन 2016, तो आपको खाली क्या करना पड़ेगा, जो ईच क्वार्टर का सेल है इन रुपीज उसका एडिशन कर लो, या तो फिर 5,000 इंटू 40 कर लो. कैसे भी करो, आपको आंसर एक ही मिलेगा, 2,000 रुपीज का सेल करना है और प्रोडक्ट बी. अगर मैं आपको पूछूं कि जो सेल्स बजट है एटीएम लिमिटेड का, इसे इस कंपनी को 2016 के अंदर उसके जितने भी प्रोडक्ट्स है, यहाँ पे तो दो ही प्रोडक्ट है, तो दोनों प्रोडक्ट मिला के कितनी क्वांटिटी बेचनी है, दोनों प्रोडक्ट मिला के 2016 के अंदर, पूरे 2016 के अंदर कितनी क्वांटिटी बेचनी है, तो उसको उसे भी अपन कैलकुलेट कर सकते हैं. कैसे करना है, सिंपल है. खाली 8,000 इंटू 5,000 मैंने कर लिया, तो 13,000 इन टोटल क्वांटिटी बेचनी है. और कितने रुपए का सेल करना है, अगर ऐसा पूछा गया तो 2,40,000 का प्रोडक्ट ए को बेचना है और 2,00,000 का प्रोडक्ट बी बेचना है. इसका मतलब इन टोटल 4,40,000 रुपीज के प्रोडक्ट्स बेचने. तो ये सेल्स बजट यहाँ पे बन के तैयार हो गया है. तो सेल्स बजट बनाते क्यों है, क्यों प्रेडिक्ट करना, प्रेडिक्ट करने के लिए. और प्रेडिक्ट क्या करते हैं कि कितना सेल फ्यूचर में होगा, और यहाँ पे देखो इतना सेल होगा इन क्वांटिटी और इतना सेल होगा इन रुपीज, इतना सेल होगा इन क्वांटिटी और इतना सेल होगा इन रुपीज. और सेल्स बजट बना के और क्या एडवांटेज है सेल्स बजट का, यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि हर एक क्वार्टर में क्या कितना सेल होना चाहिए, हर एक क्वार्टर में कितना सेल होगा ये भी हमें मिलता है. और हर एक सेल्स एरिया में उसी क्वार्टर में कितना सेल करने का टारगेट है वो भी हमें समझ में आता है. यहाँ पे देखो, सेकेंड क्वार्टर में प्रोडक्ट बी की एरिया एक्स में 700 क्वांटिटी बेचने का टारगेट है, एरिया वाई में 200 क्वांटिटी बेचने का टारगेट है सेकेंड क्वार्टर में, और एरिया जेड में प्रोडक्ट बी की 100 क्वांटिटी बेचने का सेल टारगेट है. तो ये सारे एडवांटेजेस है ऑफ सेल्स बजट. ये फॉर्मेट, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये फॉर्मेट समझ में आया है. थैंक यू.